हेलो फ्रेंड, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। आज की इस वीडियो में हम स्प्लेंडर का चैन सेट चेंज करने जा रहे हैं और इस वीडियो में आपको मैं सारी डिटेल बताऊंगा। जो चैन सेट है वो कितने का पड़ता है और कैसे डलता है और क्या क्या चीज़ हमें करना चाहिए जिससे हमारा जो चैन सेट है वो जल्दी ख़राब ना हो। तो लास्ट तक वीडियो को ज़रूर देखें। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ जो चैन सेट है हम इसमें हीरो कंपनी का डालने जा रहे हैं और इसकी जो MRP है वो 740 रुपये MRP है और ये मार्केट से आपको 700 के करीब में आपको शायद मिल जाएगा। तो चलो फटाफट से इसको फिट करते हैं और बताते हैं आपको कैसे फिट होता है। सबसे पहले हमें चैन सेट फिट करने के लिए ये इसका जो गेयर वाला लीवर है उसको खोलना पड़ेगा। यहाँ पे 10 नंबर का एक बोल्ट लगा होता है। आपने टी गोटी की मदद से इसको खोल लेना है। तो जब तक गेयर लीवर हमारा खुलता है तब तक मैं आपको बता देता हूँ कि जो हमारा जो चैन सेट है वो किस वजह से ख़राब होता है। तो आपने हर सर्विस में जो चैन सेट है हमारा इसको ज़रूर क्लीन कराना है। कई लोग होते हैं जो इसका जो चैन सेट है वो क्लीन नहीं कराते हैं। आप देख सकते हैं इसमें कितनी सारी डस्ट जमी हुई है। इसके वजह से जो हमारी ये करारी होती है आप देख सकते हैं कट जाती है, बिल्कुल ही मिट्टी की वजह से ये कट जाती है। और दूसरा जो है हमें चैन कवर वगैरह लगा के रखना चाहिए और हर एक हफ्ते के अंदर अंदर एक बारी ज़रूर चैन आपको टाइट कराना चाहिए। अगर हम ढीली भी चैन चलाते रहते हैं तो इससे भी हमारा जो चैन सेट है वो जल्दी ख़राब हो जाता है। तो हमारा गेयर लीवर खुल चुका है। उसके बाद आपने मैग्नेट वाला जो कवर है उसको खोल लेना है। इसमें 8 नंबर के 3 बोल्ट लगे होते हैं। एक ऊपर है, एक इस साइड है और एक उस साइड में है। तो इस तरीके से आपने इस वाले कवर को भी खोल लेना है। तो ये हमारा जो कवर है वो बाहर निकल जाता है। और आगे वाली गरारी को खोलने के लिए आपने यहाँ पे देख सकते हैं 10 नंबर के 2 बोल्ट लगे होते हैं। इसको भी खोल लेना है आपने। उसके बाद आपने गरारी को इस लॉक को इस तरीके से घुमाना है और ये जो हमारा लॉक है, तो ये जो हमारा लॉक है ये लगा होता है। तो इसको घुमा के आपने निकाल लेना है। उसके बाद जो गरारी है हमारी वो बाहर आराम से आ जाती है। तो आप देख सकते हैं जो हमारी आगे वाली गरारी है वो भी बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो चुकी है। उसके बाद आपने चैन का जो लॉक है वो खोल लेना है। उसके बाद हमारी जो चैन है वो बाहर निकल जाएगी। आप देख सकते हैं ये वाली जगह जो है आपने हर सर्विस में इसको ज़रूर क्लीन कराना है, क्योंकि यहाँ पे जो मिट्टी आ जाती है इसकी वजह से हमारा जो चैन सेट है वो जल्दी ख़राब होता है। तो इसको आपने हर सर्विस में ज़रूर क्लीन कराना है। उसके बाद हमने व्हील को खोलना है। तो व्हील को खोलने के लिए आपको मैं बता देता हूँ। ये वाला हमें एक्सेल का जो 17 नंबर का नट होता है वो खोलना है। किसी बाइक में 18 नंबर या 18-19 नंबर का इसमें पाना लगता है। तो उसके बाद आपने ब्रेक को खोल लेना है और एक यहाँ पे भी एक बोल्ट दिया होता है 13 या 14 नंबर का होता है, तो उसको भी आपने खोल लेना है। फटाफट से हम व्हील को खोलते हैं, उसके बाद आपको आगे का प्रोसेस दिखाते हैं। हमारे जो बोल्ट हैं वो सारे ही खुल चुके हैं। तो आपने इस तरीके से एक्सल को बाहर निकाल लेना है। उसके बाद हमारा जो व्हील है वो इस तरीके से बाहर आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे जो नट लगा होता है इसको आपने 23 नंबर पाने की मदद से खोल लेना है। और ये वाली जो हमारी गरारी है वो बाहर आ जाती है। आप देख सकते हैं यहाँ पे 12 नंबर के जो 4 नट लगे हैं इनको खोल लेना है आपने।
तो इस तरीके से नट को खोल के आपने पुरानी गरारी को बाहर निकाल लेना है और इसमें हम अब नवी वाली जो गरारी है वो फिट करेंगे। तो आप देख सकते हैं जो चैन सेट में हमारा ऐसे ही सारा सेट आता है और इसमें फ्रंट गरारी होगी और पीछे वाली गरारी और इसमें चैन भी साथ में ही आती है। आप देख सकते हैं ये इसकी चैन है। तो आपने सिंपल इसको फटाफट से टाइट करने हैं। आपने चारों बोल्ट को अच्छी तरीके से टाइट करने के बाद इस जगह पे फिक्स कर देना है इसको और इसका जो चीड़ी होती है वो लगा देनी है और इसका जो नट है वो इस तरीके से आपने टाइट कर देना है। उसके बाद हमने आगे वाली गरारी लगानी है इसकी। उस वाली गरारी को फिट करने के बाद आपने आगे वाली जो गरारी है वो फिट करनी है इस तरीके से। और इसका जो लॉक है वो आपने कपड़े से अच्छी तरीके से साफ़ कर लेना है। इसके बाद इसको भी फिट कर देना है और इसका जो 10 नंबर का नट है वो आपने टाइट कर देना है। उसके बाद आपने चैन को लगा लेनी है इस तरीके से। उसके बाद सारा कुछ आपने जिस तरीके से खोला है उस तरीके से आपने फिट कर देना है दोबारा से। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं हमारा जो चैन सेट है वो फिट हो जाता है। तो आप चैन सेट या फिट घर पे भी कर सकते हैं अगर आपके पास टूल है, अगर नहीं है तो आप मैकेनिक से करवा सकते हैं। तो अगर मेरी जानकारी आपको अच्छी लगी है तो एक लाइक ज़रूर करें और ऐसी ही और भी वीडियो देखने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें।